तो फाइनली आज मेरे पास है RC 390 जो यहाँ खड़ी है ये पीछे। तो उसमें इंजन ऑयल में कूलेंट मिक्स हो रहा है, अभी मैं आपको दिखाऊंगा। और कूलेंट जितना भी हम डाल रहे हैं सारा इंजन में चला जा रहा है, तो उसी को चेक करने वाले हैं अभी। तो इसको फटाफट खोल के एक बार चेक कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। तो ये कुछ ऐसी हालत हो रही है ऑयल की। अभी परसों डाला था ये, दोबारा ये ऑयल का कलर आप देख ही रहे हैं कैसा हो गया है, और गाढ़ा कितना पेंट जैसा हो गया है, जैसा पेंट होता है। ये ऑयल फिल्टर भी परसों नया डाला था। ये तो अभी 2 दिन में खैर उतना खराब नहीं हुआ है, मगर इसको भी बदलेंगे। और अभी दोबारा खोल के हम चेक कर रहे हैं। तो यहाँ जो इसकी सील लगी रहती है वाटर पंप की, तो अभी गाइस फाइनली मैंने इसका एक कवर हटा दिया है। और यहाँ सील जो लगी रहती है वो परसों कस्टमर ने बोला था चेंज करने को, हमने चेंज कर दी थी। तो पर कूलेंट की समस्या अभी भी इस गाड़ी में है, तो इसको दोबारा एक बार सील को चेक करते हैं। और फिर सील नहीं होगी तो फिर स्टेप बाय स्टेप और चीजें भी होती हैं जो मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा, और ऐसे ही निकल जाता है। और वो चेक करेंगे, और मैं एक चार्ट भी उसका आपको दे दूंगा जिसमें आपको पता लग जाएगा स्टेप बाय स्टेप कैसे चेक करते हैं। तो वीडियो में बने रहें, तब आपको दिखाता हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो पहले एक बार इसको निकाल के इसकी सील चेक कर लें। चलिए अभी चेक करने के लिए बाहर वाली सील निकाल ली है, और इसका ये वाला जो अंदर का एरिया है ये बिल्कुल सूखा है, यहाँ पे कूलेंट नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ से कूलेंट नहीं जा रहा है। अब और चीजें चेक करेंगे। और यहाँ 2 सीलें लगी रहती हैं ये। तो चलते हैं एक बार खोलते हैं इसको, फिर दिखाते हैं आप। खोलने के बाद ये क्लच कवर की कुछ ऐसी हालत निकली है इसके, इस टाइप की हालत निकली है। तो इसका इंजन उतारना है हमें, तो इंजन उतार लेते हैं फटाफट। फाइनली अभी मैंने गाड़ी से इंजन निकाल दिया है, आप देख सकते हैं। और मैंने इसका यहाँ हेड भी खोल लिया है जो यहाँ रखा है। और गैस, तो गाइस ये रहा इसका गैस किट। ये ऐसा नहीं है कि इससे कूलेंट जाएगा, पर इंजन खोला है तो फिर भी इसको बदल देंगे, रिस्क नहीं। और सील भी मैं बता ही रहा था, मैंने सील आपको दिखा दी थी कि इसकी सील सही है, यहाँ कोई कूलेंट के निशान नहीं है सील के अंदर। और ये सील बंदा परसों चेंज भी करा के लेके गया था, तो नई सील उतनी जल्दी खराब होने का मतलब है नहीं। इसीलिए मैंने इसका इंजन खोला, जो ऐसा ऑयल निकल रहा था इसका ये, उसकी वजह से। और मैं इसकी मैग्नेट कवर की हालत भी दिखाता हूँ। ये रहा इसका मैग्नेट कवर, इस टाइप का हो जा रहा है पूरे इंजन में। तो फाइनली अभी खोलने के बाद पता लगा कि इसमें यहाँ पे एक बोल्ट रहता है, मैं दिखाता हूँ आपको। ये बोल्ट रहता है यहाँ पे, किसी ने ये बोल्ट नहीं लगा रखा है। इसका इंजन का काम कहीं और हो रखा था, तो ये बोल्ट नहीं डाल रखा है। यहाँ ज्वाइंट होता है कूलेंट वाले एरिया का, यहाँ कूलेंट रहता है, तो यहाँ ज्वाइंट होने की वजह से इसमें जा रहा है अंदर। ये बोल्ट जहाँ भी इंजन का काम हुआ है उसने इसका बोल्ट नहीं लगाया। तो फाइनली इसका बोल्ट लगाएंगे और इसको अच्छे से साफ करेंगे और फिर फिट करेंगे इसको। इसमें कूलेंट का तो जो अभी मैं आपको दिखा रहा था, एक काम ये तो है ही है। इस गाड़ी में कस्टमर कह रहा था इंजन नॉइज की भी है, मैंने तो स्टार्ट करके चेक नहीं करी थी, मैंने कूलेंट ही चेक किया। और इसमें नॉइज की भी दिक्कत है, तो हम नॉइज का भी काम करेंगे। तो मैं उसमें दिखा देता हूँ। एक तो इसकी आप ये कैम देख सकते हैं, इंजन में नॉइज भी है और कूलेंट की भी दिक्कत थी, ऑयल में मिक्स हो रहा है। तो ये कैम की कुछ ऐसी हालत हो रही है, ये यहाँ दाग देख रहे होंगे आप इसमें। तो फाइनली इस कैम को भी बदलेंगे, इसका नॉइज का काम भी करेंगे, जो इंजन में नॉइज थी। और दूसरी चीज जो इसकी सिमें थी यहाँ लगी रहती हैं, जो यहाँ इसकी टेबिट मिलाने के लिए सिमें लगी रहती हैं। और सिमों में बहुत जुगाड़ कर रखा था किसी ने, पतली पतली अलग से सिमें बना के डाल रखी हैं, जो यहाँ सिमें लगी रहती हैं, टेबिट होते हैं ये इसके। तो वो सिमें भी हम अच्छे से सेट करेंगे और लास्ट में आपको गाड़ी की साउंड सुनाएंगे। तो इसको फिट करते हैं, फिर दिखाते हैं। आपको दिखा रहा था वो बोल्ट की वजह से मुझे पूरा इंजन इसका ये खोलना पड़ा, जो यहाँ रखा है ये सारा। तो इंजन खोलने का मेरा यही रीजन था, क्योंकि इसके अंदर जितना आप ये देख रहे हैं गंदा ऑयल जो कूलेंट मिक्स वाला है, ये यहाँ सब में भरा है। और मैं वैसे बाहर से कितना भी साफ कर लेता, पर ये प्रॉपर साफ नहीं होता, तो इसी चक्कर में खोला। और जो मैं बोल्ट दिखा रहा था वो ये वाला बोल्ट था, यहाँ जो लगता है, इसमें पहले से वो बोल्ट था नहीं जो यहाँ लगता है। और ये बोल्ट आप देख सकते हैं, यहाँ क्या होता है, यहाँ आता है वो बोल्ट, जो बोल्ट मैं आपको दिखा रहा था वो बोल्ट यहाँ लगा होता है, और यही कूलेंट का एरिया होता है। तो यहाँ हल्का गैप रहेगा, तो यहाँ से इस तरफ को कूलेंट जाता रहता है।
तो इसी चक्कर में इसमें कूलेंट मिक्स हो रहा था। तो कभी भी ऐसा कुछ होता है तो ये चीज़ें हमेशा ध्यान रखें। और अब मिलते हैं, गाड़ी को इसको धो दाते हैं बढ़िया करके, साफ सफाई करके इसकी सारी, फिर इसको पैक करते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। तो गाइस फाइनली आप देख रहे हैं लमसम सारा काम हो गया है, थोड़ा बहुत काम बचा है। इसका जो ऊपर का कवर है वो लगाना है, एक क्लच कवर लगाना है, और उसके बाद इसको गाड़ी में लगा के आपको इसकी साउंड सुनाता हूँ मैं कैसी साउंड आ रही है। और कूलेंट मिक्सिंग का काम भी इसका हो गया, तो चलते हैं इसको फिट कर लेते हैं। गाइस फाइनली अभी मैंने फिटिंग कर दी है इसकी, और एक खाली नीचे का बेली पेन लगाना रह गया है, बेली पेन लगाएंगे, बाकी सारी फिटिंग हो गई है। और क्या क्या सामान चेंज हुआ वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस फाइनली इसमें एक कूलेंट पड़ा, जो कूलेंट इसका इंजन में चला गया था, तो कूलेंट खत्म हो गया था, तो कूलेंट डाला। उसके बाद एक ये गैसकेट बदली, एक पैकिंग बदली, ये सीलें हमने परसों बदली थी, वो सीलें हैं। और उसके बाद एक टाइमिंग चेन बदली, और एक ऑयल फिल्टर बदला इसका, और इंजन ऑयल बदला। इतने आइटम हमने बदले इसमें। और फाइनली अब मैं आपको एक बार गाड़ी की साउंड सुनाता हूँ। तो गाइस फाइनली मैं अभी आपको इसकी आवाज सुनाऊंगा। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कैम शाफ्ट खराब थी एक, तो कैम अभी स्टॉक में थी नहीं, और उसको आने में 10-15 दिन लग रहे थे। कस्टमर को जल्दी थी, तो वो कह रहा था कि मैं बाद में मंगा के डाल लूंगा, अभी तो मुझे स्टार्ट करके दे दो। तो फाइनली इसका टेबिट तो अभी सेट कर दिए हैं, आवाज भी काफी हद तक ओके कर दी है। मैं अभी आपको सुनाता हूँ और सिमें भी दिखाता हूँ एक बार। तो इसके टेबिटों में जो मैं आपको बता रहा था किसी ने जुगाड़ कर रखा था, तो ये ऐसी सिमें थी इसमें, ये वाली ऐसी टेबिट मिलाने के लिए सिमें होती हैं। ये सिमें पड़ी हैं यहाँ, ये देख सकते हैं आप। तो ये सिमें किसी ने घिस घास के डाल रखी थी इसके अंदर जुगाड़ बना के, ये आपको दिख रही होंगी किसी भी। तो इसीलिए मैंने ये सिमें हटाई और नई सिमें इसमें डाली हैं, और इसके टेबिट बिल्कुल ओके सेट हुए हैं। और अब मैं सुना देता हूँ एक बार गाड़ी की। तो एक बार मैं करता हूँ अभी स्टार्ट, और आप इसकी साउंड सुनना और मुझे कमेंट करके बताना फिर कैसी साउंड है। तो एक बार कर लेते हैं स्टार्ट इसको। तो गाइस फाइनली आवाज काफी हद तक पूरी खत्म हो गई है। थोड़ी एक कैम की आवाज है, तो वो जिस दिन कैम बदलेंगे उसके बाद आपको दिखाएंगे। तो अभी सारा काम इसका हो गया है, तो एक राइड मार के भी हमने देख लिए। तो फाइनली मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।